हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका अपना यूट्यूब चैनल सुनात्मा इंटीरियर डिजाइनर में, जहां हम आपके घर को और भी खूबसूरत और फंक्शनल बनाने की बेहतरीन आइडियाज़ लेकर आते हैं। आज हम बात करेंगे किचन डिज़ाइन के बारे में। अगर आप अपने किचन को मॉडर्न, स्टाइलिश और स्मार्ट बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, किचन का सही इस्तेमाल तब होता है जब स्टोरेज सही हो। स्मार्ट स्टोरेज सॉल्यूशन जैसे पुल आउट, ड्रॉर्स, कॉर्नर्स, यूनिट्स और टॉल पेंटिंग्स न सिर्फ आपकी जगह बचाते हैं बल्कि किचन को ऑर्गेनाइज भी रखते हैं। फ्रेंड्स, आपकी किचन की खूबसूरती बढ़ाने के लिए सही रंग और लाइटिंग का बहुत बड़ा रोल होता है। हल्के रंग की कैबिनेट और वार्म लाइट आपके किचन को बड़ा और ब्राइट दिखते हैं। वहीं अगर आप बोल्ड लुक चाहते हैं तो डार्क कलर का कैबिनेट आजमा सकते हैं। स्मार्ट किचन के लिए स्मार्ट अप्लायंस का इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है। आजकल मार्केट में ऐसे गैजेट भी अवेलेबल हैं जो न सिर्फ आपके काम को आसान बनाते हैं बल्कि आपकी किचन को टेक्नोलॉजी फ्रेंड्स भी बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ खास टिप्स और आइडियाज़ आपके सपनों को किचन को डिज़ाइन करने के लिए। हमेशा ध्यान रखिए कि किचन डिज़ाइन सिर्फ दिखने के लिए नहीं बल्कि आपकी ज़रूरत और लाइफ टाइम के लिए हिसाब से होना चाहिए। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा होगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट करके बताइए कि ये कैसा डिज़ाइन आपको लगा। और यहाँ पे बहुत सारे डिज़ाइन हैं, आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं अपने स्पेस या अपने रूम के अकॉर्डिंग। कोई सा भी डिज़ाइन को यहाँ पे किचन वाला यूज़ कर सकते हैं। कलर वाला भी है, पेंटिंग वाला भी है और आप टाइल्स डिफरेंट तरह के यहाँ पे मिल जाएगा। आपको डिफरेंट तरह के यहाँ पे किचन डिज़ाइन आपको मिलेगा। तो प्लीज़ देखिए और पसंद कीजिए अपने सपनों का किचन। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए तो कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगता है हमारा, ताकि हम मोटिव होते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो के लिए। और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पहुंचेगा जब हम वीडियो अपलोड करेंगे तब। तो फ्रेंड्स, वीडियो वॉच कीजिए और देखिए और अपने सपनों का घर के अंदर का किचन बनवाइए।